खड़ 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 खड़खड़ाहट कैसी है फड़फड़ाहट फड़ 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 फड़फड़ाहट सनसनाहट खड़खड़ाहट। ऐसी खड़खड़ाहट गले में खराश की वजह से है, तो बाकी सब छोड़ो और ले आओ करशी तूतिया जो बनाए खास दूध से। 129 क्वालिटी टेस्ट एंड चेक्स और डीएनए बारकोडिंग का ट्रस्ट लिए गोल्ड स्टैंडर्ड क्वालिटी करशी तूतिया से अब नो खड़खड़ाहट, ओनली मुस्कुराहट।